हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, जय बाबा की। आज हम फिर से आ गए हैं रामगढ़ रेलवे स्टेशन। आज भी पब्लिक थोड़ी कम ही लग रही है। सबसे पहले हम अपनी मशीन पे आए, फिर कुछ पैसेंजर थे जोधपुर साइड के, उनको टिकट दिया। गिनती के 4-5 पैसेंजर थे, उनको टिकट दिया। टिकट देने के बाद फिर से हमने अपना छोटा सा एक ब्लॉग बनाया। पैसेंजर बहुत मात्रा में कम हो रहे हैं धीरे धीरे। दीपावली के बाद थोड़ी बहुत वापस चहल पहल होनी शुरू हो जाएगी, लेकिन अभी तो बिल्कुल भी भीड़ भाड़ नहीं है। सभी पैसेंजरों के साथ हमने थोड़ी हंसी मजाक करी है। हमारे एक चाचा थे साथ, एक मेरा दोस्त है। पैसेंजर सब टिकट लेके खुश थे, भीड़ भी कम थी। उनको लगा गाड़ी में आराम से जगह मिल जाएगी। जय बाबा की जय।